Hi guys, in the previous lecture, I have gone through the concept of classification of matters. I have classified materials on the basis of their uses. Now in this lecture, I will extend my concept or I will extend my things to chemical bonding. And very basic unit of material science engineering, that is atomic structures. I will tell you about how atoms plays different variation in the properties of different materials. Now, I just want to introduce chemical bonding. As we know that almost every engineering material, structure made up of materials, that is, अगर हम लोग example लेते हैं मान लीजिए, या फिर mild steel ले लो, या rolled steel ले लो, या iron ले लो, या rubber ले लो, anything, just for example, take a bike, इधर ये उसकी टायर हो गई, ये बीम हो गई, ये हैंडल हो गई, सीट्स हो गई, ये कैरियर हो गई, स्पोक्स हो गए, ऑल इच एंड एवरी कंपोनेंट ऑफ दिस साइकिल इज मेड अप ऑफ मटेरियल्स. इधर इट इज रोल्ड स्टील, इधर इट इज माइल्ड स्टील, इधर इट इज आयरन, इधर इट इज रबर और एनीथिंग एल्स. सो all the material component, all the things which are made up of materials. So I'm just going to extend my lecture or to the things, the concept of various topic related to matters. Now I will explain you about isotopes. Abhi isotopes hota kya hai? To school se hum log jante aa gaye, materials having same atomic number, atomic number same होगा, but different atomic mass. मतलब isotopes उन groups of metal को कहेंगे, material को कहेंगे, जिनकी atomic number same होगी, but उनकी atomic masses different होगी. जैसे example लेते हैं, hydrogen के कुछ मटेरियल्स को लेते हैं, जैसे हाइड्रोजन कुछ एटम्स को लेंगे H, जिसकी एटॉमिक नंबर 1 एंड एटॉमिक मास 1. हाइड्रोजन व्हाट डू यू मीन बाय टर्म आइसोटोप्स? आइसोटोप्स क्या होता है? मटेरियल्स हैविंग सेम एटॉमिक नंबर बट डिफरेंट एटॉमिक मासेस. दिस विल रिप्रेजेंट एटॉमिक मास एंड दिस विल रिप्रेजेंट एटॉमिक नंबर. दिस विल रिप्रेजेंट एटॉमिक नंबर एंड दिस विल रिप्रेजेंट एटॉमिक मास. ठीक है, तो हाइड्रोजन के डिफरेंट डिफरेंट अगर हम आइसोटोप्स को लेंगे तो क्या होगा? हाइड्रोजन 2, दैट इज एटॉमिक मास इज 2, बट द एटॉमिक नंबर विल रिमेन सेम. सिमिलरली अगर कार्बन लेते हैं C6H12, दैट इज एटॉमिक मास इज दिस, एटॉमिक नंबर इज दिस, इसकी आइसोटोप्स लेंगे तो C6H14. तो दीज टू आर द आइसोटोप्स बिकॉज देयर एटॉमिक नंबर आर सेम बट द एटॉमिक मासेस आर डिफरेंट, कह सकते हैं. तो एक टर्म हमको क्लियर हो गया कि आइसोटोप्स कहते हैं किसको. व्हाट डू मीन बाय द टर्म आइसोटोप्स? अब बात करते हैं आइसोबार्स की. आइसोबार्स तो सिमिलरली हम लोग इन चीजों को तो बहुत बार पढ़ रखा है फिर भी, बट बेसिक समय मटेरियल साइंस की स्टार्ट करनी है और मटेरियल साइंस जो है बहुत ही ज्यादा मैटर कंटेंट करता है हमारे इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन के लिए. सो मैं चाहता हूँ आई जस्ट वॉन्ट टू डील दिस सब्जेक्ट इन वेरी वाइड मैनर और आई हैव जस्ट प्लान्ड कि हर लेक्चर के एंड में आई विल गिव यू फ्यू क्वेश्चंस सो दैट यू विल हैव टू आंसर और आई विल गिव इट इन माय नेक्स्ट लेक्चर. आई विल सॉल्व इट इन माय लेक्चर नेक्स्ट लेक्चर. बट अभी जैसे कि स्टार्ट हुआ है हमारा कंटेंट, तो उससे क्या होता है कि अभी एकदम बेसिक्स जीरो लेवल पे हम लोग, वी आर एट ग्राउंड जीरो, सो वी कांट शेयर क्वेश्चन बिकॉज इट्स वेरी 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 बेसिक थिंग्स एज वी हैव ऑलरेडी रीड दीज टॉपिक्स इन क्लास 12th और 10th also. So I'm not giving priority to the questions right now, but as we will move, that is bonding, crystallography and polymers, acryl, nitrile, nitrites and all things, I will give
few questions different from engineering services previous year, so that we will have a good grip on material science engineering. And as we know that there are 20 to 25 questions, they ask both including prelims and technical paper of material science. So be very careful and have focused. Now, what is isobar? Isobar is the materials. यहाँ उल्टा हो जाएगा isotopes के. इसकी atomic masses same होगी. Atomic mass will be same, but atomic number वो different होगी. अब isobars के कुछ example ले लो. Calcium 40, atomic mass 40, and argon atomic mass is 40. Now let me introduce you a new term, that is atomic mass unit. Atomic mass unit. You need not to worry about the notes which I am dictating here. I will provide the entire notes of my daily lectures through PDF. I will upload it either in the description link, or I will give the link of my channel, that is my different ways to provide you. So you not to worry about that. I will provide the PDF of these lectures, and stay connected and just maintain. Now, what do you mean by the term atomic mass unit? Atomic mass unit kya hota hai? Jaise maan lo C12 hai. Isme kya hai? 6 proton hai, 6 neutron hai. To iski jo total atomic mass unit hogi, wo 12 hogi. अब एटॉमिक मास यूनिट कहते किसको है? ये चीज है. एटॉमिक मास यूनिट कहते किसको है? तो एटॉमिक मास यूनिट, इट इज डिफाइंड एज मास इक्वल्स टू 1/12 ऑफ मास ऑफ वन C12 एटम. एक स्टैंडर्डाइजेशन होता है किसी भी चीज को डिफाइन करने का, तो C12 को बेस मान के इन्होंने डिफाइन किया है. तो हम एक चीज जानेंगे, वन एटॉमिक मास यूनिट जो होता है वो किसके इक्विवेलेंट होता है? 1.66 into 10 to the power minus 27 kg. So these are the small terms which you have to know before starting material science engineering in detail. Have patience, we will go through in very depth. I will solve so many questions, and I will collect different varieties of question. By I will use two books, that is Callister and I will use SP Seth. For electrical and magnetic components or magnetic materials, I will use two. SP Seth, and for mechanical behavior of materials and for brief description of classification of metals, I will use W.D. Callister. And I will solve numericals problem apart from previous year engineering service examination question, and I will try to cover it very soon because I know the importance of time. So stay connected. You need not to worry about time, you need to worry about numerical problems. I will try my best to complete these lectures and in very short duration of time, and I will try to give my best in material science. Now, how I have defined atomic mass unit, that is AMU, that is, it is defined as the mass equals to 1/12 of mass of one C12. मतलब एक unit of C12 atom का अगर हम लेते हैं तो उसको हम डिफाइन किए हैं. क्योंकि ये डिफिनेशन जो है वो एक तरह का स्टैंडर्डाइजेशन होता है जो इन्होंने पहले से कर रखा है. ये एक तरह का नोटेशन है और कुछ नहीं है. अब एक न्यू टर्म आता है, इसको हम कहते हैं मोल. व्हाट इज मोल? मोल इज द यूनिट ऑफ मेजरमेंट ऑफ सब्सटेंसेस टू द इंटरनेशनल सिस्टम यूनिट. ये भी कुछ नहीं है, एक तरह का मेजरमेंट है. अब हर चीज की मेजरमेंट की वो होती है, जैसे मतलब वेट करते हैं तो केजी में करते हैं, ग्राम में करते हैं, मिलीग्राम में करते हैं ऑल. तो मोल इज क्या होता है कि जो हम कोई भी सब्सटेंस को मेजर करेंगे ना, मोल इज यूनिट फॉर मेजरमेंट ऑफ सब्सटेंसेस टू इंटरनेशनल सिस्टम यूनिट. दैट इज एसआई यूनिट में मेजर करने का अगर मटेरियल को यूज करते हैं तो ये इस टर्म में यूज करेंगे. अब हम लोग मोल को कैसे डिफाइन करेंगे? वन मोल इज द अमाउंट ऑफ सब्सटेंसेस दैट कंटेन एज मेनी पार्टिकल एज देयर आर एटम्स इन 12 ग्राम ऑफ C12 आइसोटोप्स. अब हम लोग मान लो कि C12 आइसोटोप ले रहे हैं, उसकी 12 ग्राम ले रहे हैं. इस 12 ग्राम में कितना कंटेंट करेगा वो मटेरियल? दैट इज वन मोल इज द अमाउंट ऑफ सब्सटेंसेस दैट कंटेन एज मेनी पार्टिकल. अब 12 ग्राम में जितने पार्टिकल होंगे वो वन मोल के इक्विवेलेंट होगा. ये भी एक तरह का स्टैंडर्डाइजेशन ही है डिफाइन करने का. सो यू कैन से वन मोल, इफ यू कैन रिमेंबर, वन मोल इज नियरली इक्वल्स टू 6.023 इनटू 10 टू द पावर 23 एटम्स. क्लास 11 12 में तो हम लोग पढ़े थे बहुत सारा. वन मोल इक्वल्स टू 6.023 इनटू 10 टू द पावर 23 एटम्स.
मास ऑफ वन मोल ऑफ सब्सटेंस इन ग्राम इज नोन एज मोलर मास. अगर अब मोल हो गया, यू हैव ऑल्सो हर्ड अबाउट द टर्म मोलर मास. मोलर मास क्या होगा, अगर हम लोग मास ऑफ वन मोल ऑफ, अगर एक मोल के सब्सटेंस का मास निकालेंगे इन ग्राम में, यूनिट क्या होगी उसकी, ग्राम होगी, तो उसको कहेंगे मोलर मास. तो अभी मुझे लगता है कि ये तो सिर्फ बेसिक साइज में, इसमें ऐसी कोई दिक्कत आएगी नहीं, इन चीजों में तो वैसी कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए. अब कुछ कुछ, अब बिगिनिंग है लेक्चर का, तो कुछ तो थोड़ा सा अजीब सा टॉपिक्स होंगे, लेकिन फिर भी यू विल हैव टू कवर दीज थिंग्स बिकॉज दे आस्क फ्रीक्वेंटली इन वन मार्क्स क्वेश्चन और टू मार्क्स क्वेश्चन. नाउ एक टर्म आता है एवोगैड्रो नंबर. एवोगैड्रोस नंबर ये क्या होता है, इसको कैसे डिफाइन किया गया है, इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर शुड कंटेन इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स. अगर मान लो ये तुम्हारा एक बकेट है, पैक्ड बकेट है, सिलेंडर है मान लो, है ना, और ये दूसरा सिलेंडर है, दोनों में गैसेस है, गैस वन गैस टू मान लो. अब इस दोनों की वॉल्यूम सेम है, मान लो दोनों की वॉल्यूम हमने सेम लिया है क्योंकि इसकी फिजिकल स्ट्रक्चर को मैंने सेम रखा, हाइट सेम रखा है, रेडियाई सेम रखा है, तो वॉल्यूम सेम लिया है. तो एवोगैड्रो नंबर कहता है इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर, और इनकी इसकी जो क्लाइमेटिक कंडीशन रखी है वो सेम टेम्परेचर एट सेम प्रेशर रखी है. तो इसलिए कहता है इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर शुड कंटेन इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स. अब कहता है अगर टेम्परेचर और प्रेशर को हम सेम रखते हैं और अगर वॉल्यूम सेम है तो सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कैरी करेगा ये दोनों, ये एवोगैड्रो नंबर ऑफ कहता है. तो नंबर ऑफ एटम्स इन ए मोल, तो इसके कहने का मतलब हुआ कि नंबर ऑफ एटम्स इन ए मोल, इसी को एवोगैड्रो नंबर कहते हैं. इसको एनएस प्रेजेंट करते हैं, यू कैन रेफर फॉर एवोगैड्रो कांस्टेंट वैल्यू. वैसे क्वेश्चन में तो मेंशन होगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है. अब डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट थे हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, डिफरेंट मैटर्स के क्लासिफिकेशन को पढ़ लिया, उसके डिफरेंट प्रॉपर्टीज दैट इज आइसोटॉप्स आइसोबार्स पढ़ लिया, फिर एटॉमिक मास यूनिट को जान लिया, एएमयू जान लिया, ठीक है. फिर उसके बाद हम लोगों ने एवोगैड्रोस कांस्टेंट को जान लिया. अब टर्म आती है कि आखिर जो मैटर्स थे हमारे, उस पर डिफरेंट डिफरेंट एटॉमिक थ्योरीज दी गई, जिसको कहते हैं एटॉमिक थ्योरीज. तो बहुत सारी मॉडल्स दी गई कि आखिर कैसे ये जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है, जो मेरा यूनिट सेल है और दैट इज एटम्स है, वो कैसे बिहेवियर करता है. तो डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट थे, उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स दिया. वी विल लर्न अबाउट दीज थिंग्स. लाइक फर्स्ट हम लोग पढ़ते हैं, फर्स्ट एटॉमिक थ्योरी जो है वो डाल्टन का होता है, सर डाल्टन. लेट मी एड प्रीफिक्स सर, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी. अब हमको ये जानना कि व्हाट ये डाल्टन एटॉमिक थ्योरी कहता क्या है. इसमें क्या कहते हैं, इनके अकॉर्डिंग डाल्टन जो एक साइंटिस्ट थे बहुत बड़े, उन्होंने वो एटॉमिक थ्योरीज पे पहली मॉडल दी थी. उनका कहना था कि जो एटॉमिक थ्योरी जो है वो, उनका कहना था कि जो मैटर्स जो होते हैं वो एटम से बने होते हैं. बिल्कुल सही, ये टीनी पार्टिकल्स होते हैं जो कि इंडिविजिबल होते हैं. दैट इज एटम्स, मैटर्स इज मेड अप ऑफ एटम्स विच इज अ वेरी टीनी और स्मॉलेस्ट पार्टिकल एंड विच इज इंडिविजिबल. मतलब उसको हम बांट नहीं सकते. इनके अकॉर्डिंग, डाल्टन थ्योरी के अकॉर्डिंग, उन्होंने कहा था ए प्लस टी ओ एम, ए प्लस टी ओ एम. ये उन्होंने कहा था कि एटम जो होता है, एटम कंसिस्ट ऑफ टू डिफरेंट वर्ड्स, दैट इज ए प्लस टी ओ एम. तो अब ए, व्हाट डू यू मीन बाय द टर्म ए, दे हैव टू नॉट, टॉम मीन्स कट, द थिंग्स और द सब्सटेंस विच वी कांट कट, दैट इज एटम जो होता है वो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट हो गया, इसको हम लोग कट नहीं कर पाएंगे, सिंपल सी बात है. और उन्होंने ये भी कहा था एटम्स कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, ऑल एटम्स ऑफ पार्टिकुलर एलिमेंट सिमिलर. और उनका यह भी कहना था कि सारा का सारा जो एटम्स होगा वो किसी को एक, मान लो कोई एलिमेंट ले रहे हैं हम लोग, ठीक है, कोई एक एलिमेंट ले लिया, अब इसकी जितनी भी एटम्स होगी ना, वो सारी की सारी सिमिलर होगी. और उनकी, अगर हम सेम मटेरियल की बात करेंगे तो उनकी मासेस भी आइडेंटिकल होगी, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज भी आइडेंटिकल होगी. तो ये मॉडल थी डाल्टन एटॉमिक थ्योरी. उनका कहना था कि अकॉर्डिंग टू डाल्टन एटॉमिक थ्योरी, मैटर इज कंसिस्ट ऑफ एटम्स विच इज द स्मॉलेस्ट और बिल्डिंग ब्लॉक, स्मॉलेस्ट यूनिट और बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ दैट मटेरियल और मैटर, इट इज इंडिविजिबल, जिसको हम लोग तोड़ नहीं सकते हैं, ये उनका कहना था. अब अगले जो साइंटिस्ट हैं वो हैं रदरफोर्ड. आप लोगों ने इनके बारे में तो सुन रखा होगा बहुत ज्यादा,
बहुत ही ज्यादा तबाही मचा के रखे थे हमारे लाइफ में ड्यूरिंग अवर 10th एंड 12th, बट फिर भी अभी इनको पढ़ना है बिकॉज यूपीएससी इज आवर ड्रीम। सो अब देखो रदरफोर्ड मॉडल क्या कहते हैं, इन्होंने जो मॉडल दिया उनका नाम था प्लैनेटरी मॉडल। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, वी विल नॉट गो इन वेरी मच डिटेल क्योंकि अगर इतने डिटेल में हम लोग जाएंगे तो फायदा नहीं है, क्योंकि हमें जो मेरा मेंस कंसर्न है हमें इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन को फोकस करके रखना है। तो इन्होंने एक अल्फा पार्टिकल एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें क्या किए थे उन्होंने कि बहुत सारे गोल्ड की थीन प्लेट लिए थी, उस पर अल्फा पार्टिकल से बॉम्बार्ड करवाए थे, बट उनके बारे में हमको उतना ज्यादा जानना नहीं है क्योंकि बिकॉज इट इज वर्थलेस टू डिस्कस दिस थिंग हेयर। सो तो इन्होंने एक अल्फा पार्टिकल एक्सपेरिमेंट किया था, उससे इन्होंने ये कंक्लूड किया था कि एटम जो होता है जो कि बहुत डेंस है बट पॉजिटिवली चार्ज कोर है, उस कोर को उन्होंने न्यूक्लियस नाम दिया था। और उन्होंने कहा था कि ऑल द मासेस आर कंसंट्रेटेड अक्रॉस दैट न्यूक्लियस, दैट्स एटम। और उस पॉजिटिव पार्ट पे उसके सराउंडिंग में एक निगेटिवली चार्ज पार्टिकल रिवॉल्व करती है जो कि लाइटली, जो कि हल्की होती है थोड़ी। ये उनका था रदरफोर्ड मॉडल का। कभी कभी क्वेश्चन पूछ सकता है इन एग्जामिनेशन अबाउट दीज मॉडल्स, सो यू यू नीड टू रिमेम्बर दीज ऑल थिंग्स। नाउ अगली जो मॉडल जिन्होंने दिया था उनका नाम था बोर, बोर्स मॉडल। इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ही अच्छा है हमारे एटॉमिक फिजिक्स में, ये स्टार ऑफ एटॉमिक फिजिक्स कह सकते हो। स्टार इनको हम लोग रदरफोर्ड, इस मॉडल को हम लोग रदरफोर्ड बोर्स मॉडल भी कह सकते हैं। अब इनका क्या कहना था कि जो तुम्हारे, जो उन्होंने बताया इससे पहले वालों ने कि जो तुम्हारी न्यूक्लियस होगी वो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से मिलके बनी है, और इसके सामने इलेक्ट्रॉन जो इनके साथ वो रिवॉल्व करती है डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी सेल्स में। सॉरी आई एम नॉट गुड एट राइटिंग थिंग्स। सो ये डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी लेवल्स में मूव करती है, रिवॉल्व करती है। तो ये n=1 एनर्जी लेवल होगी, n=2 एनर्जी लेगी, आई एम जस्ट टेकिंग टू एनर्जी लेवल्स। तो इनका कहना था कि एक एक्सप्रेशन दिए थे E2, दैट इज एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन एट सेल नंबर 2 माइनस E1, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन एट सेल नंबर 1 विल बी इक्वल्स टू एच न्यू, दैट इज इक्वल्स टू एच इंटू सी बाई लेमडा। आई थिंक यू ऑल आर, यू ऑल नो दीज थिंग्स। एच इज प्लैंक्स कॉन्स्टेंट, सी इज स्पीड ऑफ लाइट, लेमडा इज वेव लेंथ। नाउ वॉट इज द बोर्स मॉडल, वॉट दिस सिग्निफाइज बोर्स मॉडल? तो बोर्स मॉडल कहता है कि इलेक्ट्रॉन्स हैव मोशन इन फिक्स्ड सेल फॉर विच द एंगुलर मोमेंटम ऑफ मूविंग इलेक्ट्रॉन, ये मूविंग इलेक्ट्रॉन की जो एंगुलर मोमेंटम होगी वो इंटीग्रल मल्टीपल होगा एच बाई टू पाई के। दैट इज इलेक्ट्रॉन हैव मोशन इन फिक्स्ड सेल फॉर विच द एंगुलर मोमेंटम ऑफ मूविंग इलेक्ट्रॉन इज द इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच बाई टू पाई। डिकोडिंग दीज थिंग दैट इज एंगुलर मोमेंटम एम वी वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन आर इक्वल्स टू एन एच बाई टू पाई। दिस इज वेरी वेरी मच इंपॉर्टेंट, सो यू हैव टू रिमेंबर और यू हैव टू टेक केयर ऑफ दीज रिलेशनशिप। नाउ इन्होंने कहा कि जो इलेक्ट्रॉन होगी वो नियरर टू न्यूक्लियस होगी, जो इलेक्ट्रॉन तुम्हारे न्यूक्लियस के नजदीक होगी तो वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स से अट्रैक्टेड होगी, और जो इलेक्ट्रॉन तुम्हारी दूर है वो इलेक्ट्रॉन तुम्हारी वीकर फोर्सेस से बाइंडेड होगी विथ इलेक्ट्रॉन विथ न्यूक्लियस। तो सिंपल सी बात है, मान लो अपनी एग्जाम्पल लेते हैं हम, अगर मान लो न्यूक्लियस हमारे पेरेंट्स हैं, मान लो हमारे डैड हैं, न्यूक्लियस हमारे डैड है और जैसे हम उनकी प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं, मान लो हम इलेक्ट्रॉन हैं, हाँ, और जैसे हम उनकी प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं तो जैसे हम अपने डैड की प्रॉक्सिमिटी में रहेंगे तो हम अच्छे बच्चे की तरह बिहेव करते हैं, जैसे जैसे उनसे हमारी प्रॉक्सिमिटी बढ़ती जाती है, हम अगर उनसे मान लो हम दूसरे स्टेट में आ गए हैं, मान लो यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विसेज की एग्जामिनेशन की तैयारी करने के लिए या फिर गेट की तैयारी करने के लिए, तो हम उनसे दूर आ गए हैं, सो हम लोगों को इनकी जो डायरेक्ट फोर्स लगती थी वो तो कम लगने लगी, ये तो क्लियर है। ना तो इतना तो क्लियर हो गया। तो ये
ये जो इनकी जो इन्फ्लुएंस होगी आउटर सेल पे वो कम होगी एज कंपेयर टू इनर सेल। ठीक है, तो यही हो गया। तो ये था हमारा बोर्स मॉडल, जिसमें उन्होंने बताया कि कैसे कैसे, जिसमें उन्होंने ये बताया कि कैसे हमारा एनर्जी ऑफ सेल्स, दैट इज इलेक्ट्रॉन जो होता है वो हमारे आउटर सेल में किस एनर्जी से मूव करता है, और जो एंगुलर मोमेंटम ऑफ दैट मूविंग इलेक्ट्रॉन विल बी इक्वल विल बी इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पल ऑफ एच बाई टू पाई। दिस रिलेशन इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, यू हैव टू रिमेंबर दिस रिलेशन, है दैट इज एम बी आर इक्वल टू एन एच बाई टू पाई। नाउ आई विल मूव टू नेक्स्ट मॉडल। आई नो दिस इज लिटिल बिट बोरिंग, बट आई कांट हेल्प यू बिकॉज दिस थिंग्स आस्क इन इंजीनियरिंग सर्विसेज पेपर, और दिस इज इन द सिलेबस ऑफ मटेरियल साइंस, और मटेरियल साइंस इज द मोस्ट वाइटल वाइटल पेपर, और द मोस्ट करियर ओरिएंटेड, और यू कैन से दैट इफ यू वॉन्ट टू क्लियर इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन प्रीलिम्स यू हैव टू बी वेरी मच फोकस ऑन दिस सब्जेक्ट, दैट इज मटेरियल साइंस इंजीनियरिंग। नाउ द नेक्स्ट नेक्स्ट मॉडल वॉज गिवन बाय सोमरफील्ड, दैट इज सोमरफील्ड मॉडल। यू कैन एक्सपेक्ट क्वेश्चन फ्रॉम दीज मॉडल्स, that is assertion and reason question you can expect. Sommerfeld model क्या कहता था, paths of electrons around the nucleus is elliptical. उनका कहना था कि ये nucleus हुआ, इनका जो path होगा electron का वो elliptical होगा. Sorry, I am not good at sketching, but उनका कहना था path of electrons around the nucleus is elliptical with nucleus is one of its foci. न्यूक्लियस को उन्होंने फोकी कहा था, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग इन एन इलेप्टिकल ऑर्बिट वेरी एट डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द ऑर्बिट। अब कहता है कि जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मूव कर रही है, मान लो इस इलेप्टिकल पाथ से जो मूव कर रही है, वो जैसे जैसे अपने ऑर्बिट को चेंज करेगी उसकी वेलोसिटी वेरी करेगी। जैसे मान लो, लेट मी शो यू, जैसे मान लो ये न्यूक्लियस है, तो मान लो इलेक्ट्रॉन्स की मोशन तुम्हारे इलेप्टिकल पाथ पे है। हाँ, इलेप्टिकल पाथ तो की डिस्टेंस इसकी सेंटर से मान लो यहां पे नजदीक हो, यहां पे दूर होगी, यहां पे नजदीक होगी, फिर यहां नजदीक होगी, फिर यहां दूर होगी, फिर यहां नजदीक होगी, तो हर पॉइंट पे उसकी वेरी करेगी डिस्टेंस। तो एम वी आर इक्वल्स टू एन एच बाई टू पाई, तो यहां रेडियाई तो वेरी कर रही है ना, तो फिर वेलोसिटी तो वेरी करेगी ही करेगी। तो यही कहना था सोमरफील्ड का। ठीक है, अब देखो, अब कहा था कि जैसे न्यूक्लियस है उसके अराउंड में नेगेटिव चार्ज तुम्हारे मूव करते रहती है, तो उन्होंने ये बताया था कि एटम इज अ डेंस टीनी पॉजिटिवली चार्ज कोर कॉल्ड न्यूक्लियस, ऑल मासेस इज वेयर ऑल मासेस इज कॉन्सेंट्रेटेड अराउंड विच ऑल द लाइट नेगेटिव पार्टिकल कॉल्ड ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व। अब यहां पे इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था एक टर्म को, जो कहते हैं क्वांटम नंबर। क्यों उन्होंने क्वांटम नंबर को इंट्रोड्यूस किया था, क्योंकि यहां पर यह तो क्लियर नहीं था कि जो इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी थी वो तो डेफिनेट नहीं थी, क्योंकि एलिप्टिकल शेप्ड है न्यूक्लियस के अराउंड, तो एलिप्टिकल शेप्ड है, तो हम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन की किस वक्त की क्या है। तो उन्होंने एक क्वांटम नंबर का इंट्रोडक्शन किया था, जिसको कहते हैं चार तरीके का होता है, इसको कहते हैं पहला मतलब फर्स्ट क्वांटम नंबर। क्वांटम नंबर, फर्स्ट क्वांटम नंबर क्या कहता है, इसको हम लोग कहते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। ये इंटीग्रल n इक्वल्स टू 1, 2 और 3, ये बोर्स मैग्नेट्रॉन के लिए रिलेटेड होता है। अब ये कहता क्या है, फर्स्ट क्वांटम नंबर जो है ये इट विल गिव्स द डिस्टेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम न्यूक्लियस, जो इलेक्ट्रॉन की डिस्टेंस होगी फ्रॉम न्यूक्लियस से, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देगा। इट विल रिप्रेजेंट, ये रिप्रेजेंट करेगा किसको, सेल को और ऑर्बिट्स को, दैट इज जो हम लोगों ने पढ़ा है KLMN उसको। अब मूव करते हैं सेकेंड क्वांटम नंबर क्या होता है। देखो, दीज थिंग्स आर नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट फॉर मटेरियल साइंस, बट एज दीज आर इन आवर सिलेबस सो वी हैव टू रीड दीज थिंग्स। और वैसे भी ये पूछता है कभी कभी असर्शन रीजन क्वेश्चन या नॉर्मल क्वेश्चन में पूछ देते हैं डाल के। अब देखो, सेकेंड क्वांटम नंबर जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं एंगुलर क्वांटम नंबर को, और इसको हम लोग एजीमुथल क्वांटम नंबर भी कहते हैं। ये सबसेल्स को रिप्रेजेंट करेगा। सबसेल्स क्या क्या होता है, एस पी डी एन एफ। आई विल टेल यू इन डिटेल कि एस पी डी एफ क्या होता है, के एल एम एन क्या होता है, ये मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा अभी जस्ट। अब देखिए, थर्ड क्वांटम नंबर क्या होता है, ये थर्ड क्वांटम नंबर को मैग्नेटिक क्वांटम नंबर कहते हैं। इसको एक्सप्रेस करेंगे ML, दैट इज मैग्नेटिक क्वांटम नंबर इज 2L प्लस 1।
ml क्या होगा, वो प्लस और माइनस l होगा, मतलब यहां से यहां वैरी करेगा। ये क्या करता है, ये एनर्जी लेवल बताता है किसका, तो सेल का। जैसे SPDF जो हमारे सेल होगी, SPDF, तो इसके डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी लेवल्स होती है, ये हम लोगों ने पढ़ाया है वैसे, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। S की 1 एनर्जी लेवल होती है, P की 2 एनर्जी लेवल होती है, D की 5 एनर्जी लेवल होती है, और F की 7 एनर्जी लेवल होती है। फोर्थ क्वांटम नंबर जो आता है उसको कहते हैं फोर्थ क्वांटम नंबर, इसको क्या कहेंगे, इसको कहते हैं मैग्नेटिक स्पिन। अंडर फोर्थ क्वांटम नंबर ही हैज एक्सप्लेन्ड द फैक्ट अबाउट द स्पिनिंग मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, दैट इज इलेक्ट्रॉन कैन मूव और स्पिन इन टू वेज, दैट इज इन क्लॉकवाइज और इन एंटी क्लॉकवाइज। इसका MS जो होता है वो नियरली प्लस और माइनस हाफ लेते हैं इसके, मतलब मैग्नेटिक स्पिन क्वांटम नंबर देते हैं, फोर्थ क्वांटम नंबर को हम लोग प्लस और माइनस हाफ लेते हैं। यहां तक क्लियर है आई थिंक, सारे मॉडल तो हो गए हैं। अब इन मॉडल पे क्वेश्चन कभी कभी पूछते हैं, मतलब पूछ सकते हैं, अभी तक तो उतना ज्यादा नहीं पूछा, लेकिन फिर भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इनसे क्वेश्चन डाल सकते हैं वो लोग। तो अब जो हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, वी विल गो थ्रू केमिकल बॉन्डिंग। अब जानिए, देखिए क्या होता है, सेल्स क्या होगा, सब सेल्स क्या होता है, ऑर्बिटल्स क्या होता है, और मैक्सिमम नंबर ऑफ पॉसिबल इलेक्ट्रॉन्स, मतलब इनकी औकात कितनी है, इनकी कैपेसिटी कितनी है कि इलेक्ट्रॉन कितना रख पाएंगे। मान लीजिए हम लोग पहले सेल की बात करते हैं, इक्वल्स टू वन, सॉरी लेट मी चेंज द कलर ऑफ द पेन। हम मान लो n इक्वल्स टू वन की बात करते हैं, तो इसकी सब सेल होगी s, ऑर्बिटल्स होगी 1s, आई विल फिल दिस कॉलम इन द लास्ट। मान लो n इक्वल्स टू टू के लिए हम सेल्स की बात करेंगे, तो दो है, देयर आर टू सेल्स, तो इसकी सब सेल्स कितनी होगी, s एंड p। ये एनर्जी लेवल है, जैसे मान लो ये तुम्हारी गांव है, ये तुम्हारे गांव या तुम्हारा घर है या शहर है तुम्हारा, सब सेल्स क्या हो गया उसमें, उसके अंदर का घर हो गया, ऑर्बिटल्स क्या हो गया उसके कमरे हो गए, तो इस तरीके से डिफाइन करते हैं, और इलेक्ट्रॉन्स क्या हो गए, जो हम लोग हो गए, हम लोग इन कमरों में हैं, तो सेल्स हमारा पूरा गांव हो गया, सब सेल्स जो हो गया वो हमारे घर हो गए, ऑर्बिटल्स हो गए वो कमरे हो गए, और इलेक्ट्रॉन्स जो हो गए वो हम हो गए। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन बताती है, ये केमिकल बॉन्डिंग डिस्ट्रीब्यूशन जो है, सेल्स सब सेल्स ऑर्बिटल्स मैक्सिमम नंबर ऑफ पॉसिबल इलेक्ट्रॉन्स, तो ये एस एंड पी होती है। S के लिए तो एक ही एनर्जी ऑर्बिटल्स होगी 2s, बट P के लिए तीन होती है 2px, ये तुम्हारी सेल्स बताएगी 2py एंड 2pz, ठीक है। अब देखो ये टोटल नंबर ऑफ सेल्स कितनी होगी, एक दो तीन चार, दैट इज एक दो तीन चार, तो टोटल नंबर ऑफ सेल्स है चार, इंटू इच सेल विल कंटेन टू इलेक्ट्रॉन, सो 4 × 2 = 8। सिमिलरली यू कैन कैलकुलेट, दिस इज 1, दैट इज 2 × 1। सिमिलरली नाउ अगर मान लो n इक्वल्स टू 3 लेते हैं, दैट इज नंबर ऑफ सेल्स जो होगी 3 होगी, तो उस केस में क्या क्या आ जाएगी सब सेल्स, s p एंड d, s p d सब सेल्स आ जाएगी। फिर इसकी क्या होगी, नंबर ऑफ सेल्स तो 3 है, तो हम ले लेंगे 3s, फिर क्या हो जाएगी 3px 3py एंड 3pz। फिर इसकी d जो आएगी, d आती है टू डिमेंशनल, x एंड y, 3d y एंड z, 3d x एंड z, और फाइनल जो 3d x स्क्वायर एंड 3d y स्क्वायर। डी की जो होगी वो 5 सबसेल्स होगी, ये ध्यान रखना। तो टोटल नंबर कितनी होगी, 5 × 3 = 8, दैट इज 8, 5 × 3 = 8 = 9, दैट इज 9 × 2, दैट इज टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन n इक्वल्स टू 3 लेवल इज 18। तो सिंपल, ये तो हम लोग करते ही आए बचपन से। अब एक ऑफ बाय प्रिंसिपल होता है, ऑफ बाय प्रिंसिपल थोड़ा बोलने में दिक्कत है, लेकिन मैं बोलता हूँ, ऑफ बाय प्रिंसिपल कहते हैं, और ऑफ बाय मैं इसको लिखता हूं AFBAU, ऑफ बाय प्रिंसिपल। इसके अकॉर्डिंग क्या कहता है, ये बताता है फीलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन डिफरेंट ऑर्बिटल्स गिवन बाय दिस प्रिंसिपल। ये जो ऑफ बाय थे, उन्होंने दिया कि कैसे हम इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी लेवल में फिल करते हैं, तो उसके लिए उन्होंने ये दिया था 1s, तो उन्होंने डिफरेंट एनर्जी लेवल को लिख लिया 2p 3s 3p 3d। ये फर्स्ट सेल के लिए हो गया, ये सेकंड सेल के लिए हो गया, ये थर्ड सेल के लिए हो गया, फिर क्या होगा 4s 4p 4d
फोर एफ ले लो, हम फिफ्थ तक ले लेते हैं। फिफ्थ सेल, फिफ्थ सेल क्या क्या होगा, फाइव एस, फाइव एस, फाइव पी एंड फाइव डी। ठीक है, अब देखो उनका फिल करने का तरीका था, ठीक है, तो उन्होंने ऐसे फिल किया था, ऐसे ही काउंट करके, मैं बताता हूं कैसे। एरो बना, तो उन्होंने क्या किया था, इसमें देखो विच सबसेल विल कम फर्स्ट बी फिल्ड फर्स्ट। अब इसमें क्या होगा, जो सबसे पहले आएगा तो यहां वन एस फिल होगा पहले, फिर उसके बाद क्या आएगा, टू एस आएगा, फिर क्या आएगा, टू पी आएगा और थ्री एस आएगा, फिर क्या आएगा, थ्री पी आएगा, फोर एस आएगा, सॉरी, ठीक है। इसी तरीके से अब देखो 2p आया, फिर 3s आया, फिर 3p आया, 4s आया, 3d, 4p, 5s, इस तरीके से, मतलब जैसे जैसे एनर्जी सेल्स आएंगे वैसे वैसे इसकी फिल होगी इलेक्ट्रॉन से, तो इन्होंने यही कहा था। तो अब इस लेक्चर को हम यहीं पे रोकते हैं, क्योंकि आगे फिर जो होगी वो बॉन्डिंग के बारे में पढ़ेंगे, डिफरेंट टाइप ऑफ बॉन्डिंग, कोवलेंट बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड एंड डिफरेंट बॉन्ड्स एग्जिस्टेड इन मटेरियल और इन मेटल्स और इन मटेरियल्स। सो यू नीड नॉट टू वरी अबाउट द नोट्स, आई विल प्रोवाइड इट एंड kindly share with your friends who are interested in engineering services examination so that they can be benefited, or comment so that I can know that what you all are learning from me, so that I will be charged to make more and more video lectures or secondary and the primary thing is that I just want to know about your feedbacks, that how I am going, so that it will be beneficial for me to solve such to go more. And kindly subscribe my channel, and I will provide the link of Telegram app and Facebook group channel. Kindly join there. I will provide the PDF of these lectures there only. Thank you so much. Stay tuned and give feedbacks.